Hi guys, so now we are going to Pong Dam with our friends. Look at the riders, all riders are ready. Now we are moving from here. Let's go continue the ride. अभी जो हम छोटी सी ब्रेक लेंगे, अपनी बाइक का टाइम रिफ्यूल करवाएंगे और अपने राइडर्स का वेट करेंगे अभी हम। गाइस अभी जो हम लंच मार्केट पहुंच चुके हैं, जहां से हमारी जो डेस्टिनेशन है वो जस्ट 10 और 12 किलोमीटर दूर है अभी। गाइस अभी जो हमने नोटिस किया है, यहाँ पे पिछले 1-2 किलोमीटर में जो है रास्ता बहुत ख़राब है। यहाँ पे रोड वर्कर्स जो हैं साथ में ही रोड का काम कर रहे हैं। सड़क में वाइट लाइन जो ऐसे कोई नेता वगैरह आता है ना, वैसे वाइट लाइन वगैरह लगा रहे हैं।
अभी जो हमें डैम का यहाँ से फर्स्ट व्यू दिखाई दिया है। गाइस अभी जो हम नगरोटा सूर्य के मार्केट में एंटर हो चुके हैं। अभी जो हमारी डेस्टिनेशन जो है जस्ट 1 और 2 किलोमीटर फार है। यहाँ की जो मार्केट रोड है बहुत ही टाइट है। लोग यहाँ वहाँ से बाइक स्कूटी वाले आ जा रहे हैं बीच में। अभी मैं बोल ही रहा था यहाँ की रोड जो बहुत टाइट है, और देख लो सामने से एक और बस आई और यहाँ पे ट्रैफिक जाम लग गया। अभी जो हम बर्ड सेंचुरी नगरोटा सूरी में पहुंच चुके हैं। ये यहाँ का एंट्री गेट, और यहाँ साइड में राइट साइड में एंट्री टिकट्स मिलती हैं। हमारा राइडर हमारी अभी एंट्री टिकट्स ले रहा है। गाइस अगर किसी को यहाँ पे आना है तो यहाँ की जो है गूगल मैप लोकेशन मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, और ये जो है एंट्री टिकट्स है यहाँ की। हाय गाइस, नाउ हम यहाँ पहुँच चुके हैं। हमारी बाइक्स यहाँ लगी हैं। हम पहुँच गए हैं अपनी मंजिल पे। एंट्री हो रही है, हमारी एंट्री हो चुकी है। अब भी हम एंटर करेंगे। ये गेट ऑफ इंडिया भी खोल नहीं रहे हैं। बोल रहे हैं आप कुछ उत्पाती बंदे दिख रहे हो। उत्पाती। हेलो फ्रेंड्स, अभी हमारे यहाँ फ़ोटोशूट हो चुका है। सो अभी हम वापस जा रहे हैं। साइकिल्स लेंगे रेंट पे एंड ढेर सारी मस्ती मारेंगे यहाँ पे। हमारे राइडर्स पूरे तैयार हैं। हमने साइकिल परचेज़ कर ली है। अभी बाइक छोड़ के यहाँ राइडर्स देखिए सारे तैयार हैं। राइडर्स रेडी गो। राइडर्स जा रहे हैं। यहाँ पे दो पीछे रह गए हैं। इनसे साइकिल ही नहीं चल रही है। ओह माय गॉड, वेरी बैड राइडर्स। हम साइकिल्स ले आए हैं। यहाँ देखिए इनको खूब मस्ती चल रही है। यहाँ इनसे चलाना मुश्किल हो गई है। नहीं, राइडर्स हमारे पहुँच चुके हैं पोंग डैम की तरफ। देख सकते हैं व्यू, देख सकते हैं यहाँ का। बहुत ही ऑसम व्यू है। कुछ राइडर हमारे पीछे रह चुके हैं, आ रहे हैं वो धीरे धीरे। यहाँ पे पहुँच चुके हैं हम। बाकी राइडर्स हमारे वहाँ पे हैं। व्यू देखिए यहाँ का, बहुत ही। सो फ्रेंड्स, अभी हम यहाँ से वापस आ रहे हैं। काफ़ी अच्छी जर्नी रही, बहुत एंजॉय किया। बहुत ही ऑसम व्यू है। पीछे देख सकते हैं आप, बोटिंग वगैरह का भी है यहाँ पे। कभी आप हिमाचल कांगड़ा आए तो इस जगह ज़रूर आना, पोंग डैम। बहुत ही ऑसम व्यू है। So now we are heading back to our home.